दोस्तों नमस्कार। आपके समक्ष आज एक फिर बहुत ही अद्भुत जानकारी के साथ में, लेकिन आजकल हुआ क्या है उस फल के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, नींबू के बारे में। हम लोग नींबू का जो सदुपयोग कर रहे हैं, जो प्रयोग कर रहे हैं, वो केवल और केवल एक स्वाद के लिए, उसका मतलब एक स्वाद ही कह सकते हैं, एक स्वाद के लिए ही यूज़ कर रहे हैं। अदरवाइज ये एक रसायन है। ये अपने आप में इतना ज़बरदस्त एंटीऑक्सीडेंट है। आप वीडियो को अंत तक देखना कि इसको धरती का अमृत बोला गया है। नींबू के बारे में कहा जाता है कि अगर नींबू के अंदर बीज नहीं होता तो ये इंसान को मरने नहीं देता। ये कहावत बहुत पुरानी है। और अमरूद के लिए कहते हैं कि अगर इसके बीज निकाल दो तो ये आदमी को जिंदा नहीं छोड़ेगा। तो जो सीड्स हैं नींबू में, अगर सीड नहीं होता तो ये मरने नहीं देता, और अगर अमरूद में सीड नहीं होता तो जिंदा नहीं छोड़ता। तो आज मैं नींबू के बारे में ही बताने के लिए आपके सामने बहुत ध्यान से इसको इसको ऐसे ही प्रयोग नहीं करना है, एक स्वाद के रूप में ले लिया या किसी भी रूप में ले लिया। बट इसको अगर आप नींबू को एक प्रॉपर तरीके से लेंगे, हाईली एंटीऑक्सीडेंट है, ये बॉडी को डिटॉक्स करता है, स्किन में एक नई चमक देता है। इसके अंदर सैफोनिन करके एक केमिकल पाया जाता है जो सौंदर्य एवं स्वास्थ्य दोनों पे ही गजब का काम करता है। वात, पित्त और कफ तीनों का नाश करने वाला है। बॉडी में अतिरिक्त मांस अगर कहीं है तो उस मांस को हटाता है, क्योंकि सैफोनिन केमिकल एक अपने आप में बहुत अच्छा केमिकल है। पेट के दर्द में रामबाण की तरह काम करता है। पेट में अगर वॉर्म्स है, कीड़े हैं, कोई बैक्टीरिया इफेक्ट है, उसको हटाता है। मतलब नींबू, मैं एक ही चीज़ बोल चुका कि अगर इसमें नींबू में बीज नहीं होते तो ये किसी को मरने नहीं देता। लेकिन इसका खाने का तरीका हम लोग प्रॉपर तरीके से नहीं जानते हैं, बस आप स्वाद के पर्पज से हम लोग इसको खा लेते हैं। इम्यूनिटी को ज़बरदस्त बूस्ट करता है। अगर किसी को बुखार आ रहा हो, खूब उबलता हुआ पानी और उसमें आधा नींबू निचोड़ के पी ले, पंखा ना चलाए, तो मैं गारंटी लेता हूँ कोविड के टाइम पे हमने डॉक्टर विश्वराज चौधरी जी ने इस नींबू से ही लोगों का कोविड ठीक किया था। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये मतलब कितना अच्छा है। अमृत तुल्य कहना अतिशयोक्ति नहीं होगी, कोई गलत नहीं होगा इसके लिए। इन्फेक्शन को दूर करता है। इसके अंदर सैफोनिन के अलावा आयरन, विटामिन सी बहुत अच्छी मात्रा में होते हैं। विटामिन सी आंवले में, नींबू से, जो मैं आपको पहले वीडियो में डाल चुका हूँ, आंवले में, एक आंवले में करीब 17 नींबुओं के बराबर विटामिन सी है, लेकिन उसके अंदर सैफोनिन नहीं है। नींबू और आंवला दोनों ही बहुत ज़बरदस्त है। ये हमारे जो शरीर में लार को एक तरीके से बहुमूल्य चीज़ बताया गया है। लार, ये जो मुंह की जो लार होती है, इसको बहुमूल्य बताया है। जब हम नींबू का प्रयोग करते हैं तो ये लार को बहुत बनाता है। और अगर सुबह उठ के बिना मुंह धोए, बिना कुल्ला किए, अगर उस पानी में लार को ऐसे करके पिया जाए तो बहुत अच्छा काम करती है। मैं लार पे फिर कभी एक बार और वीडियो बनाऊंगा। तो लार बनाने में नींबू का बहुत बड़ा सहयोग है। आँखों में लगा सकते हैं नींबू को, स्किन पे लगा सकते हैं, मतलब नींबू लार बनाता है, इतना सा समझ सकते हैं हम इसको। हमारे बॉडी का ब्लड का जो पीएच लेवल है वो 7.35 से 7.435 तक होना चाहिए। ये उस पीएच लेवल को, बॉडी के पीएच लेवल को कंट्रोल करता है, बढ़ने नहीं देता, कम नहीं होने देता। जितनी भी बीमारियां हैं हमारे बॉडी में, जब ब्लड
की पीएच ऊपर नीचे होती है, मीन्स ब्लड का पीएच बढ़ गया या ब्लड का पीएच लेवल नीचे हो गया, तो 100% बीमारियों का कारण वही होता है, जिसमें नींबू हमारे पीएच लेवल को मेंटेन करके रखता है। इसका इत्र मीन्स अगर आपने नींबू काटा, अगर आप उसको सूंघ रहे हैं, तो ये डिप्रेशन के लिए काम करता है, एंजाइटी को दूर करता है। नींबू लिया, निचोड़ा, निचोड़ने के बाद में आपने देखा होगा कि हाथों में अच्छी स्मेल रह जाती है, बहुत अच्छी। आपने केवल उसको सूंघा और अगर आपने लेमन का इत्र यूज कर लिया, तो ये डिप्रेशन को, एंजाइटी को दूर करता है। बीपी बड़ा होने पर कम करने की क्षमता रखता है। यह पोटेशियम भरपूर मात्रा में होता है, इसलिए स्ट्रेस लेवल को कम करता है। तो पोटेशियम जब अधिक मात्रा में, अच्छी मात्रा में, मीन्स बॉडी से ज़्यादा नहीं है, तो नींद अच्छी देता है। स्ट्रेस लेवल जब नीचे होता है तो नींद बहुत अच्छी देता है। गर्म पानी के साथ में नींबू का रस, नींबू का लेने पर ये मूत्रवर्धक है, मीन्स किडनी को सफाई करता है, आपके यूरिनल यूटीआई इन्फेक्शन को दूर करता है। तो आपको यूरिन की मात्रा बढ़ जाती है, उसकी वजह से अपनी किडनी बहुत अच्छी होती है, पूरी तरह से ये यूरिनरी ट्रैक को क्लियर कर देता है। आँखों की रोशनी को बढ़ाता है, उनमें चमक लाता है, आँखों में चमक लाता है। अत्यधिक प्रयोग करने पर, अगर आपने इसका ज़्यादा प्रयोग किया, दिन भर में एक नींबू मैक्सिमम एक नींबू का अगर आप सेवन करते हैं, तो जितनी चीज़ें मैंने आपको बताई, उन चीज़ों में ये ब्रह्मास्त्र की तरह काम करता है। एक से अधिक नींबू लेने पर ये प्रॉब्लम भी करता है, ये बात को बढ़ा देता है, मीन्स जोड़ों में दर्द कर देता है, यूरिक एसिड बना देता है। इसका लेने में सिर्फ एक ही सावधानी है कि अगर ये आपको सूट नहीं करता है, तो आप इसका कदापि प्रयोग ना करें। फिर आप आंवला को लें, क्योंकि आंवला का केमिकल कंपोजिशन अलग है, तो फिर आंवला लें। किसी भी रूप में आपको आंवला या नींबू का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। खट्टे फलों से अगर आपको एलर्जी है, तो नींबू का प्रयोग ना करें। ये बात रोगों पे नाशक है। बात रोगों को, मीन्स शरीर के दर्द, हड्डियों में दर्द, उसके लिए गर्म पानी के साथ में इसको ले सकते हैं। लेकिन अगर आप एलर्जिक हैं नींबू के लिए, तो आप इसको बिल्कुल ना लें। खाना खाने के बाद में आप नींबू को हल्का सा गर्म पानी में यूज़ करते हैं, तो हमारे गले में जितना भी केमिकल, जितना भी ऑयल वगैरह होता है, ये सबको नीचे करते हुए जाता है। जापान, चाइना, इन सब में हमेशा खाना खाने के बाद में गर्म पानी पीने की प्रथा है। हमारे यहाँ ठंडा पानी पीने की प्रथा है। अगर आप खाना खाने के बाद में 2-3-4 बूंदन नींबू के पानी में, गर्म पानी में डाल के पी लें, तो आपकी कफ की समस्या और पित्त की समस्या को ये ख़त्म करता है। जिन लोगों को अपना वजन घटाना है, तो खाली पेट गर्म पानी के साथ में, गर्म पानी में शहद नहीं, कभी नहीं। गर्म पानी का मतलब है ल्यूक वार्म वाटर, मीन्स गुनगुना पानी। लोग अक्सर लेते हैं कि उसमें गर्म पानी में शहद डालेंगे, नींबू डालेंगे, ये जहर है। ल्यूक वार्म वाटर। लेकिन अगर वजन घटाना है, तो केवल आधा नींबू और खूब अच्छा गर्म पानी आप सुबह सुबह खाली पेट पिए। नहीं घटाना, जिनको वजन नहीं घटाना है, वो सादा पानी के साथ में लें। इसका प्रयोग अगर आप सुबह के टाइम पे करते हैं, तो सुबह जब हमारी आँख खुलती है, तो हमारे बॉडी के अंदर, क्योंकि जिसने दिन भर रात भर काम किया है, तो एसिड की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। तो ये हमारे एसिड मीन्स पित्त को कंट्रोल करता है, पीएच लेवल को मेंटेन करता है। दोस्तों, नींबू बहुत सस्ती चीज़ है, तो इसका प्रयोग
हमको अपने दैनिक जीवन में जिनको वजन घटाना है उनको सुबह के टाइम पे, जिनको नहीं घटाना वो किसी भी टाइम पे सादे पानी के साथ में लें। लेकिन वजन घटाना वजन बढ़ाना वो एक अलग चीज़ है, लेकिन इसका प्रयोग अवश्य करें क्योंकि ये एक बहुत बड़ा रसायन है। होप सो मेरी इन्फॉर्मेशन काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है। शेयर करें, थैंक यू। सब्सक्राइब करें बहुत अच्छा, बट अदर्स को शेयर ज़रूर करें। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।